हमने रोड बनाने में स्पेस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया। स्पेस टेक्नोलॉजी से फोटोग्राफी होती है, मॉनिटरिंग होता है। भराओ तो ऐसे स्थिति में स्पेस टेक्नोलॉजी रोड नहीं क्या पता कि जिस रोड पे ये जा रहे हैं उस पे बड़ा सा गड्ढा बना हुआ है। I do ba do ba do.